दोस्तों तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आईफोन 15 में या आईफोन में अगर आपको आवाज़ का कोई भी दिक्कत है, साउंड का कोई भी इशू है, तो वो आप कैसे सही कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको जाना है फ़ोन की सेटिंग में और आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा साउंड्स एंड हैप्टिक्स, इस पर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि जो रिंगटोन्स एंड अलर्ट्स का जो सेक्शन है उसमें ये पूरा फुल होना चाहिए, ना कि हाफ। तो ये एक बार देख लें। उसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है और यहाँ पे जो रिंगटोन है इसमें चले जाना है और यहाँ पे जो भी आपका रिंगटोन अभी सिलेक्ट होगा उसको आपको एक बार चेंज करके देख लेना है। जो ज़्यादा साउंड वाला रिंगटोन होगा ना वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके रखना है। अब आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन दिखेगा नीचे आने पे, रिड्यूस लाउड साउंड्स, इस पर आपको टैप कर देना है, मतलब इसको आपको डिसेबल कर देना है। उसके बाद आपका जो है साउंड का प्रॉब्लम कुछ हद से ज़्यादा तक ठीक हो ही जाएगा। अगर उसके बाद भी नहीं होता है तो आपको जो स्पीकर है एक बार साफ़ कर लेना है और लास्ट उपाय वही है कि आप एक शॉप पे जाएं और वहाँ इसको सही करवा लें।